ये दो गैजेट्स जिन्हें मैंने 1 साल पहले खरीदा था, तो देखते हैं ये दोनों तपती गर्मी में कितना साथ देंगे। नंबर 1 है ये पंखे वाला कैप, जिसे मेरे फ्रेंड डोरेमोन ने मुझे गिफ्ट किया था। इस बटन को प्रेस करने से इसका फैन ऑन हो जाता है और इस फैन को तो ऐसे ऊपर और नीचे एडजस्ट भी कर सकते हैं। फिर मैंने इसे कड़कती धूप में ले जाकर यूज किया। इस पंखे की हवा के साथ इसकी मोटर की आवाज भी बहुत तेज है। और नेक्स्ट है ये सबसे छोटा एयर कूलर, जिसमें यहाँ पर 3 बैटरीज लगाना होती हैं। फिर इसकी ट्रे में मैंने थोड़ा आइस डालकर पानी डाला और इस बटन को प्रेस करने से तो ये ऑन हो जाता है। फेस के पास रखने पर इससे हवा तो अच्छी आ रही है और 2 फीट से ज्यादा दूर रखने पर इससे अच्छी हवा नहीं आती है। और गलती से अगर इसे तिरछा किया तो मेरे हिसाब से ये कूलर तो किसी काम का नहीं है, लेकिन ये कैप मुझे अच्छा लगा। तो ऐसे ही गैजेट्स की वीडियो के लिए सब्सक्राइब टू टेक एफसी।